हो गया, समझे। आइए चलिए समझ लेते हैं इसी स्टेथोस्कोप के बारे में चर्चा करते हुए। क्लियर है? तो देखो, स्टेथोस्कोप होता क्या है क्या? तो एक प्रकार के क्लिनिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि डॉक्टर्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है हमारे शरीर के अंदर होने वाले साउंड को सुन सकते हैं हम लोग इस स्टेथोस्कोप के मदद से, समझे। जैसे चेस्ट का साउंड, धड़कन का साउंड, लंग्स में साउंड जो हो रहे हैं उसको सुन सकते हो, समझे। या फिर पल्स जो अंदर ब्लड प्रेशर फ्लो कर रहा है उसका भी साउंड आप सुन सकते हैं। क्लियर है? तो ये होता क्या है वो तो हमने बता दिया। अभी हम लोगों को पढ़ना है कि स्टेथोस्कोप जो है वो काम कैसे करता है, ये कैसे इससे सुनाई देता है।